Hi guys, my name is Jyoti and welcome back to my channel. I am back with another video, and this time this video is going to be about aviation, as you must have read by the title by now. So without wasting any time, let's get into the video. Also, please don't forget to subscribe to my channel below before we go ahead. So today I'm going to talk about Qatar Airways recruitment plan, which they have recently come up with, और ये पूरे वर्ल्ड वाइड होने वाला है, इंडिया के लिए भी एंड लॉट ऑफ अदर कॉन्टिनेंट्स ऑल्सो. उन्होंने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट में ये पोस्ट करा है. दे वांट कैबिन क्रू, एक्सपीरियंस्ड और फ्रेशर, एनी काइंड. बिफोर आई गो हेड, आई वुड लाइक टू क्लेरिफाई फ्यू थिंग्स फॉर दोज गर्ल्स हु आर फ्रेशर, न्यू टू द इंडस्ट्री एंड वेटिंग ईगरली टू जॉइन एविएशन फ्रॉम अ वेरी लॉन्ग टाइम, स्पेशली बिकॉज ऑफ द कोविड एंड ऑल. It's almost been 2 years that were no vacancies, especially in India. So the thing is, सारी ऐसी एजेंसीज़ होती हैं जो ऐसे मौक़ों का वेट करती हैं, और जो लड़कियां होती हैं, फ्रेशर्स होती हैं, लड़के लड़कियां, उनको टारगेट बनाती हैं एंड उनको कांटेक्ट करके उनसे कुछ अमाउंट लेके उनको गारंटी देती हैं कि आपको हम 100% जॉब देंगे, आपकी सैलरी इतनी इतनी होगी और आपकी ये पोजीशन होगी. जबकि उन लोगों को कुछ पता नहीं होता कि कोई भी एयरलाइन ऐसे किसी एजेंसी के थ्रू हायर नहीं करती. I would like to say one thing to all those girls, please don't fall for any such kind of promises. और किसी को पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, कोई कोर्स करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है. आप डायरेक्टली ऑफिशियल वेबसाइट में जाके सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं, और कभी भी इफ़ देयर इज़ एनी वैकेंसी ऑफिशियल वेबसाइट पे ज़रूर पोस्ट होता है, हर एयरलाइंस के, बीट इंडियन और एनी अदर इंटरनेशनल एयरलाइन. जैसे कतर एयरवेज ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट में वैकेंसीज डाली हैं, वैसे ही सारी एयरलाइन डालती हैं. अभी कतर एयरवेज ने बहुत सारे कॉन्टिनेंट्स के लिए डाला है. इट मीन्स दैट दे रिक्वायर लाइक बंच ऑफ people. It's a good chance to apply, especially for all those girls waiting for like almost 2.5 years. ठीक है, आप लोग अप्लाई कर सकते हो. ऑनलाइन प्रोसीजर है, आपको सिर्फ अभी अपना डिटेल्स एंड CV सबमिट करनी है, एंड द लास्ट डेट ऑफ फिलिंग द फॉर्म ऑनलाइन इज़ 15th August. सो हरी आप. और फ्रेशर्स भी अप्लाई कर सकते हैं, एंड इट्स अ गुड अपॉर्चुनिटी. आई वुड रादर सजेस्ट कि जो फ्रेशर्स होते हैं उनको इंटरनेशनल एयरलाइंस में ज़रूर ट्राई करनी चाहिए. एज आई टोल्ड यू, आपको ऑफिशियल वेबसाइट में जाके सारी चीज़ें चेक करनी है. गूगल इज़ देयर, स्मार्टफोन आजकल हर किसी के पास होता है, इंटरनेट हर किसी के पास होता है. जस्ट फॉर द बेसिक एंड फॉर योर रेफरेंस, मैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट और ये रिकॉर्डिंग डाल देती हूँ कि कैसे कैसे जाके आप अप्लाई कर सकते हो. सो फर्स्ट स्टेप, आप गूगल पे जाके सर्च करोगे कतर एयरवेज करियर. उसके बाद आपको ये नीचे ऑप्शंस आ जाएंगे. यू क्लिक ऑन द कैबिन क्रू और कस्टमर सर्विस वाला लिंक. यू डायरेक्टली गो टू द ऑफिशियल पेज ऑफ कतर एयरवेज. पेज में जाने के बाद ज़्यादा कुछ नहीं है. यू कैन लाइक ईजिली रीड आउट द थिंग्स, और एंड कहाँ से कैसे क्या करना है आपको खुद ही समझ आ जाएगा, ठीक है. जाने के बाद आपको यहाँ पे इंडियन कॉन्टिनेंट वाले पे क्लिक करना है. यू क्लिक ऑन दैट, एक्सेप्ट ऑल द टर्म्स एंड कंडीशंस, देन स्टार्ट. यू हैव टू अपलोड योर CV हियर. आपका अगर लिंक्डइन में प्रोफाइल है तो आप डायरेक्टली लिंक्डइन से कर सकते हैं. अगर जिसका लिंक्डइन में प्रोफाइल नहीं है वो आप ब्राउज़र से CV अपलोड कर सकते हैं. मेरे यहाँ पे ब्राउज़र में CV नहीं थी, तो मैं अभी ऐसे रैंडमली कोई भी CV आपको अपलोड करके दिखा दे रही हूँ. CV अपलोड करने के बाद आपको ये सारे ऑप्शंस आ जाएंगे. उसके बाद आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स डालनी है. जैसे सारी डिटेल्स फिल करने के बाद टू सबमिट इट. So there are these requirements that you have to meet before you apply for the job. First point is that you should be at least 21 years old. Then आपकी हाइट जो है 212 सेंटीमीटर आर्म रीच होनी चाहिए. देन ऑफ कोर्स इंग्लिश आपकी मतलब स्पोकन एंड रिटन बोथ शुड बी वेरी लाइक गुड, फ्लुएंट यू हैव टू बी. इफ़ यू हैव एनी अदर लैंग्वेज का नॉलेज, दैट इज़ लाइक अ प्लस पॉइंट ऑलवेज. देन आप एटलीस्ट 12th पास होने चाहिए. सो यू हैव टू हैव अ वैलिड नेशनल पासपोर्ट, गुड हेल्थ, और आपका जो मेडिकल है वो आपका सही होना चाहिए. बिकॉज एयरलाइन में having a good health is really important, especially for the cabin crew and captains.
for now you can go ahead and submit your form. The last date of online form submission is 15th of August, so you can quickly go ahead and submit your form. So in between you can prepare for the interview. If it's offline, you have to accordingly prepare yourself. If it's gonna be online, then also you have to prepare yourself accordingly. We do not know yet how it is going to be because of the pandemic and everything, whether they're gonna come to India or take the interviews, or maybe gonna do it online. So we do not know as of now anything. It might take longer than usual, ठीक है, और मे बी 1 month तो एक्सपेक्ट कर ही सकते हैं until you get your update, next update, whether you are selected for the next round or not. It might take longer than that. I'm just assuming, we do not know anything. So I would like to wish a very all the best to everyone out there, all the girls, boys out there who are going to submit their resume and put the application for this job. If this video was helpful to you in any ways, please don't forget to like, share and subscribe to my channel. I'll see you on the next video. Till then, take care, bye bye and all the best.